सभी को जय श्री राम। आयुर्वेदिक कुछ ग्रंथ हम देख रहे थे, उसमें एक बहुत अच्छी चीज़ मिली। हमारा जो जामफल, जिसे अमरूद कहते हैं, वो अमरूद बड़ा फ़ायदेमंद होता है पेट के लिए। और आज कई जगह हमने उसको खोजा तो ये अमरूद का पत्ता और खांसी की दवाई में बहुत फ़ायदेमंद बताया गया बड़े बड़े आयुर्वेदाचार्यों द्वारा। इसमें केवल कॉपल यदि आपके आसपास है पेड़ सुलभता से, तो कॉपल 3 पत्ते तोड़ लें छोटे छोटे, और 3 पत्तों को आप चबा के खाएं। ऊपर से गुनगुना पानी पी लें। दिन में 2-3 बार करें और मात्र 2 दिन में ही, पहले दिन में ही आपको फ़र्क मालूम पड़ेगा। फ़र्क मालूम पड़े तो करें, न पड़े तो बिल्कुल न करें। यथेच्छसि तथा कुरु। मेरा काम बताने का, तुम्हारा काम तुम जानो।